JBL का नाम सुनते ही एक अच्छी म्यूजिक का एहसास होने लग जाता है। आप ये देख रहे हैं साथियों, मेरे दोस्तों, ये JBL का एम्पलीफायर है। कस्टमर की ये शिकायत है इसके अंदर के ये बज नहीं रहा है और दोनों लाइटें इसमें एक साथ जल रही हैं, लाल और हरी वाली दोनों। दरअसल दोनों लाइटें जब जलती है तो एम्पलीफायर ऑन नहीं होता, क्योंकि एम्पलीफायर जो है वो प्रोटेक्शन मोड पे होता है। आप ये देखिए, एम्पलीफायर को खोला जा रहा है और इसको अभी रिपेयर किया जाएगा और रिपेयर करने के बाद भी हम आपको इसकी पूरी आवाज़ सुनाएंगे। ये इसकी मदरबोर्ड है, इसको अभी बाहर निकाली जाएगी। निकालने के बाद कभी कभी इसमें IC ख़राब होती है, मॉसफेट ख़राब होता है, ट्रांजिस्टर ख़राब होता है। जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा, हमारे यहाँ सारे तरह के एम्पलीफायर रिपेयर हो जाते हैं। जैसे आपने देखा पैनासाउंड V12 3800 वाट, ये देखिए सोनी का एक्सप्लोड, सोनी का एक्सप्लोड 350 वाट, JBL का GT सीरीज और जैसे कि कैनवुड हो गया, ब्लॉकॉन्ग हो गया, सारे एम्पलीफायर हमारे यहाँ रिपेयर हो जाते हैं। अगर आपके भी ऑडियो सिस्टम में एम्पलीफायर में किसी तरीके की कोई खराबी, कोई दिक्कत है, तो आप दिए हुए फ़ोन नंबर पर फ़ोन करके सारी जानकारी ले सकते हैं और हमारे सर्विस सेंटर आइए। हम लोगों से जो बेहतर हो सकता है वो हम आपको रिपेयर करके अच्छे से अच्छे तरीके से देने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद। हमने ना करो ये सच कहा है तुमने बड़ा इसी तरह से जाने वफा मुझको तुम्हारी जरूरत है। कुछ ऐसे ख्वाबों की धड़कन के दिल को जरूरत है। ये सच कहा है तुमने तो